हेलो कर दो वीडियो में। हेलो, क्या नाम है भाई? कहाँ से हो? फर्स्ट टाइम कुल्लू मनाली? फर्स्ट टाइम रिवर राफ्टिंग? ओके, चलो जाना है, स्विमिंग करना है किसी को? जा सकता है, पानी में जाना है तो इस रोप को पकड़ के, जो बाहर ये रोप है ना, इसको पकड़ के पानी में जा सकते हैं आप लोग। यहाँ दो, इस तरह सबको लॉक करके पैडल को पकड़ना, ठीक है, यहाँ से बाहर, और लगातार कंटिन्यू बैक करना होता है। समझो। ये दो पैडल की और दाई, ये दाई, सागर दाई, पैडल दे यार दो। पैडल है नीचे दो, अच्छा भाई, ये भाई सागर भाई, तो जाओ स्विमिंग करना जिसने, जाओ जाओ पानी में, देख के आओ, पानी बर्फ का पानी है।